अस्सलाम वालेकुम। मैं सुबह सुबह उठी तो गले में हल्की हल्की खराश हो रही थी, नाक भी बंद होना स्टार्ट हो रहा था। तो मैंने सोचा मौसम चेंज हो रहा है तो ज़्यादा काम ना ख़राब हो जाए, क्यों ना होम रेमेडीज़ की जाए। किचन में जाके केटल में पानी गर्म किया, ग्लास में हाफ़ नॉर्मल पानी डाला और हाफ़ जो है जो केटल वाला गर्म पानी था वो डाला। साथ में 1 टेबलस्पून हनी ऐड की, उसको मिक्स किया और फिर उसको पी के थोड़ा सांस बहाल हुआ। और जब मेरी बैटरी चार्ज हो गई फिर हाफ़ एन आवर के बाद 1 कप में 2 टेबलस्पून कॉफ़ी के ऐड किए, डाल के उसको अच्छे से मिक्स किया। उसको मैंने पिया तो नाक के साथ साथ दिमाग भी खुल गया। अब मौसम चेंज हो रहा है ना, तो अब हमें इन रेमेडीज़ को ना मॉर्निंग रूटीन का पार्ट बनाना होगा। इस मौसम को एंजॉय करें, लेकिन जो बेसिक प्रिकॉशंस हैं उनका भी ख्याल रखें ताकि आप इन मोमेंट्स को अच्छे तरीके से एंजॉय करें और मेमोरीज़ बना सकें। अल्लाह हाफिज़।